हम जब भी कार से सड़कों पर चलते हैं तो हमें गड्ढों और स्पीड ब्रेकर का सामना तो करना ही पड़ता है, और इसे टैकल करने के लिए कार में सस्पेंशन सिस्टम लगे होते हैं। ये सस्पेंशन कार, बाइक और बस सब में इसी काम के लिए लगे होते हैं। पर इस लॉजिक से देखे तो ट्रैक्टर में भी ये सस्पेंशन होने ही चाहिए, क्योंकि इसका यूज उसी जगह पे किया जाता है जो टूटी फूटी या उबड़ खाबड़ होती है। मगर हैरानी की बात यह है कि ट्रैक्टर में सस्पेंशन होता ही नहीं है। तो अब यहाँ सवाल ये आता है कि आखिर ऐसा होता क्यों है। देखिए दोस्तों, ये तो आपको पता ही होगा कि व्हीकल में लगे सस्पेंशन झटके एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जिससे राइड कंफर्टेबल हो जाती है। अब चूंकि ट्रैक्टर को खेतों में या सामान ढोने के लिए यूज किया जाता है और इन कामों के लिए ट्रैक्टर का स्टेबल होना बहुत जरूरी होता है। अब अगर ट्रैक्टर में भी सस्पेंशन लगा दिया गया तो ये बहुत ज्यादा बाउंस होगा, जिससे ये स्टेबल नहीं रह पाएगा और पलट भी सकता है।